today's video, we will be starting with the exercise 2.5. But before starting the exercise, I would like to revise all these algebraic identities. The first one is x plus y whole square. That is x square plus 2xy plus y square. Similarly, x minus y whole square is x square minus 2xy plus y square. Third identity, x square minus y square is equal to x plus y into x minus y. Fourth is x plus a into x plus b is equal to x square plus a plus b into x plus ab. Fifth is x plus y plus z whole square is equal to x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2yz plus 2zx. Sixth is x plus y whole cube is equal to x cube plus y cube plus 3xy into x plus y. Similarly, x minus y whole cube, difference is only the change of signs. That is plus hai to ye minus ho jayega har jagah. Okay, rest is the same as you can see. And eighth identity is x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz is equal to x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus xy minus yz and minus zx. So you have to learn all these identities in order to solve the questions of exercise 2.5. Okay, so now I will just start with the exercise with the question number 1. Exercise 2.5, question number 1. Use suitable identities to find the following products. So we have to use the identities which we have already studied. Okay, using those identities we have to find the products of these parts. Okay, so the first part is x plus 4 into x plus 10. So we will be using the identity x plus a into x plus b. We will write using the identity, which identity? That is x plus a into x plus b is equal to x square plus a plus b into x plus ab. So that's why I told you to memorize these identities. क्योंकि हमें ये use करनी है तो आपको याद होंगी तो आप जल्दी से question कर सकते हैं. ठीक है, तो इसमें अब हम क्या करना है, हमारा a is 4 and b is 10. Okay, so बस substitute करना है और इसका product निकालना है. तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ लिखेंगे x plus 4 into x plus 10 क्या हो जाएगा, it will be x square plus a is 4, b is 10 into x plus 4 into 10, which will be x square plus 14x plus 40. So this is the required product. Okay, क्योंकि इसके आगे तो हम solve नहीं कर सकते, इसका variable x square है, इसका x है, these can't be solved. और सिमिलरली कांस्टेंट और एक वेरिएबल, और इनको हम सॉल्व नहीं कर सकते, इसलिए हम यही हमारा हो जाएगा, हमारा दिस इज़ द रिक्वायर्ड प्रोडक्ट फॉर द फर्स्ट पार्ट. एंड वन मोर थिंग, कि हमें आइडेंटिटीज़ चूज़ कैसे करनी है डिफरेंट पार्ट्स में, वो आपको पार्ट देखकर ही समझ आ जाएगा. जैसे फर्स्ट पार्ट में इट इज़ रिटन एक्स प्लस 4 इंटू एक्स प्लस 10. सो जो हमारी आइडेंटिटीज़ थी, ये जो पार्ट है ये किससे सिमिलर है, इस आइडेंटिटी से, एक्स प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी. सो दैट्स वाई हमने ये वाली यूज़ करी इस पार्ट में. ठीक है, तो सपोज करते हैं अगर यहाँ पे x प्लस 10 होल स्क्वायर होता, सो हम तो ये वाली आइडेंटिटी यूज़ करते. ओके, सो ऐसे ही आपको जज करना है विच आइडेंटिटी टू यूज़ इन विच पार्ट. ओके, अब यहाँ पे x प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी यूज़ हो रही थी, इसलिए हमने ये वाली आइडेंटिटी यूज़ करके इसका प्रोडक्ट निकाल दिया. सेकेंड पार्ट, x plus 8 into x minus 10. So again we will be using the same identity, that is x plus a into x plus b is equal to x square plus a plus b into x plus ab. But the difference is यहाँ पे a है 8 and b is minus 10. क्योंकि हमने identity देखी है वहाँ पे, यहाँ पे x plus b होता है. ठीक है, तो this can also be written as x plus 8 into x plus minus 10. क्योंकि प्लस माइनस तो माइनस होता है, तो हम ये माइनस की जगह ये लिख सकते हैं.
सो इसके अकॉर्डिंग ए हो जाएगा 8 एंड बी हो जाएगा -10। से इसको आइडेंटिटी को यूज करेंगे हम, एक्स प्लस 8 इंटू एक्स माइनस 10 क्या हो जाएगा, ये एक्स स्क्वायर प्लस ए इज 8 बी इज -10 ओके इंटू एक्स प्लस ए इंटू बी ओके। सो दिस विल बिकम एक्स स्क्वायर प्लस प्लस माइनस इज माइनस 8 माइनस 10 इंटू एक्स प्लस 8 इंटू -10 इज -80 ओके। तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस, अब 10 माइनस 8 इज 2 एंड ग्रेटर इज 10, 10 के आगे साइन है माइनस का, इसलिए आ जाएगा -2x ओके। प्लस माइनस इज माइनस दैट इज 80, तो ये आ गया एक्स स्क्वायर प्लस माइनस इज माइनस एक्स स्क्वायर -2x -80। सो इसको आगे फर्दर सॉल्व नहीं कर सकते सो दिस इज द रिक्वायर्ड प्रोडक्ट फॉर द सेकेंड पार्ट। सो थर्ड पार्ट इज 3x प्लस 4 इंटू 3x माइनस 5। अगेन वी कैन यूज द सेम आइडेंटिटी दैट इज एक्स प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, लेकिन इसको हम फर्दर ऐसे लिख सकते हैं 3x प्लस 4 इंटू 3x प्लस ऑफ माइनस 5, जैसे अभी हमने सेकेंड पार्ट में किया था। सिमिलरली यहाँ पे थर्ड पार्ट में ऐसे लिख सकते हैं क्योंकि आइडेंटिटी एक्स प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी होती है ना ठीक है। सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू मेंशन द आइडेंटिटी, जो आप आइडेंटिटी यूज कर रहे हैं डिफरेंट पार्ट्स में, अभी तो ये सेम चल रही है लेकिन मेंशन सब में करना है कि कौन सी आइडेंटिटी यूज करी है। सो एक्स प्लस बी इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस ए प्लस बी इंटू एक्स प्लस ए बी ठीक है, जहाँ पे ए है 4 एंड बी इज -5। और जैसे इसके पहले वाले पार्ट में यहाँ पे एक्स था ठीक है, इसलिए हमने इसमें कुछ डिफरेंस नहीं देखा, हमने सीधे एक्स प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी। यहाँ पे जो ये फर्स्ट टर्म्स हैं ये भी तो सेम ही है ना, तो मतलब हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं आइडेंटिटी, क्योंकि ये दोनों सेम होनी चाहिए और ए डिफरेंट और बी डिफरेंट होना चाहिए ठीक है। बेसिक इसका आइडेंटिटी का यही होता है कि एक्स प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी में दीज टू टर्म्स शुड बी सेम एंड ए शुड बी डिफरेंट एंड बी शुड बी डिफरेंट। वी विल राइट 3x प्लस 4 इंटू 3x माइनस 5 विल बिकम, x की जगह आ जाएगा 3x का होल स्क्वायर ओके प्लस a इज 4 एंड b इज माइनस 5 इंटू एक्स, x की जगह क्या आ जाएगा 3x, क्योंकि यहाँ पे x नहीं है यहाँ पे 3x है, तो इसलिए हम जहाँ पे भी x था वहाँ 3x लिखेंगे ठीक है। 3x प्लस ए इज 4 एंड बी इज -5, तो इसको सॉल्व करेंगे। अब 3x का होल स्क्वायर कैसे सॉल्व होएगा, 3x इंटू 3x, 3 इंटू 3 इज 9 एंड यहाँ पे पावर 1 है, पावर 1 है, लॉ ऑफ एक्सपोनेंट x की पावर 2 हो जाएगा, मल्टीप्लिकेशन में पावर्स ऐड हो जाती हैं, तो यहाँ आ जाएगा 9x स्क्वायर, यहाँ पे आ जाएगा 4 प्लस माइनस इज माइनस दैट इज 4 माइनस 5 इज -1 ठीक है। 4 माइनस 5 ग्रेटर है 5, उसके आगे साइन है 1 माइनस का, तो ये आ जाएगा -1 ठीक है। तो -1 इंटू 3x, 4 इंटू -5 क्या हो जाएगा -20, कि 4 इंटू 5 इज 20 एंड माइनस का साइन आ गया ठीक है। तो और चलो यहाँ पे प्लस और -20 लिख देते हैं, नेक्स्ट स्टेप में हम माइनस कर देंगे ओके। तो यहाँ आ जाएगा 9x स्क्वायर, अब 3x इंटू -1 इज -3x ठीक है, तो आ गया -3x और प्लस माइनस इज -20, तो ये फर्दर क्या बन गया 9x स्क्वायर प्लस माइनस इज -3x -20। सो दिस इज द रिक्वायर्ड प्रोडक्ट फॉर द थर्ड पार्ट।